नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शुभम और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल उत्तराखंड पोल्ट्री। तो दोस्तों स्वागत है आज की इस नई वीडियो में। जो आज हमारे चिक्स को हो गए हैं वो हो गए 19 दिन और आज 19 तारीख है और अभी इनकी हालत देख सकते हो। सुबह का टाइम है, पर्दे हमने आधे नीचे कर रखे ताकि इन्हें प्रॉपर वेंटिलेशन मिले और जैसे धूप आती है ना तब करते हैं। तो आप भी ठंड के दिन में इस बात का ध्यान देना, जैसे ही धूप आ जाए तो इनके पर्दे नीचे कर देना, क्योंकि रात को तो ये काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे से खाते ही खाते हैं गैस, तो वो ठीक हो जाती है। साथ ही साथ आप देख सकते हो कि ये बहुत ज़्यादा घने भी हो गए, तो इसका क्या करेंगे हम आज स्पेस भी बढ़ा देंगे इन्हें ताकि इन्हें प्रॉपर स्पेस मिल सके। और यहाँ तक आप देख सकते हो पूरा का पूरा ऊपर की सीलिंग तो खोल ही देते हैं क्योंकि ज़्यादातर गैस इसमें बने रहती है। अगर आपने सीलिंग लगाई है तो ऊपर साइड गैस बनी रहती है यहाँ पे। तो जब भी आप फार्म में आओ मॉर्निंग के टाइम पे ये वाले पर्दे तो पूरे खोल दें। बाकी हम दे दें आज के इसकी अपडेट कि क्या क्या मतलब फार्म में चल रहा है। बीच में 2 दिन वीडियो नहीं आई थी बिकॉज ऐसा कुछ खास अपडेट नहीं था। बट अभी क्या है कि हल्की ये चिक चिक करने लग गए हैं। पता नहीं आपको कितना पता चल पा रहा है, देखते हैं एक बार। मतलब उतनी नहीं है, बहुत ही कम है, मतलब स्टार्टिंग है जहाँ पे और लोग इसे इग्नोर कर देते हैं। बट यहीं पर ज़्यादा से ज़्यादा फार्मर गलती करते हैं। जैसे ये छींक मारने लग जाए या किच किच या कोई भी ऐसी साउंड आ जाए आपके चिक से, तो वहाँ पे से आपको इनकी मेडिसिन स्टार्ट कर देनी है। क्योंकि ये समझ लो कि आपके उसमें अगर चिक चिक कर रहे हैं तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन होना स्टार्ट हो चुका है। ठीक है, अगर आप वहाँ पे से इसे इग्नोर कर देंगे तो ये आगे टाइम पे बढ़ता ही रहेगा। आप सोचेंगे कि चिक चिक हो रही है, 2-3 को हो रही है, ठीक हो जाएगी, बट नहीं, ये बहुत जल्दी स्प्रेड होती है। बैक्टीरियल इन्फेक्शन बहुत जल्दी फैलता है क्योंकि ये सेम कप में पानी पी रहे हैं बार बार, वही जो इन्फेक्टेड बर्ड्स भी है वो भी उसी में पानी पी रहा है। तो इससे क्या होता है कि जब ये पानी पियेंगे इन्फेक्टेड वाला तो बाकी औरों में भी ये जो इन्फेक्शन है स्प्रेड हो जाएगा। तो इस चीज़ का हमेशा ध्यान दें कि जब भी आपके चिक्स ठंडियों के टाइम पे अगर चिक चिक करने लग जाए, कभी भी ऐसे चिक चिक की साउंड आने लग जाए, तो उसी टाइम से दवाई स्टार्ट कर दे। तो हमारा आज का काम है कि हम इन्हें दवाई देंगे। बाकी एक प्रिवेंशन के लिए दवाई हमने पहले ही चल रही थी इसमें, एनोफ्लॉक्सासिन जो कि चल रही थी, तो उससे भी ये काफ़ी हद तक का कंट्रोल होता है। ठीक है, ये बहुत सारी अभी उतने नहीं कर रहे हैं बर्ड्स और बहुत ही नॉर्मल सी साउंड है, बट हम इन्हें दवाई ज़रूर देंगे इनकी क्योर के लिए। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि कौन सी हम दवाई देंगे, बट आप भी वो यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, सुबह के पानी में वो दवाई दूंगा मैं, और कुछ दवाइयाँ रात में भी चेंज हुई हैं। ठीक है, रात में और दिन में चेंज हुई हैं, तो उसका मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले आपको बताता हूँ कि चिक चिक अगर आपकी प्रॉब्लम कर रहा है, समझ लो, साउंड अगर आपके बर्ड्स में आई है और रिसेंट है, मतलब अभी आई है, तो आप ये यूज़ कर सकते हैं। ये दवा आप यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ये जब स्टार्टिंग हो रही है ना आपके चिक्स में किच किच की, तो उसके लिए ये सॉल्यूशन है। ये है डिवायरो और इसमें क्लियरली लिखा है यूनिक प्रोडक्ट फॉर रेस्पिरेटरी डिजीज़। जितनी भी रेस्पिरेटरी डिजीज़ होती हैं उसके लिए बहुत ही अच्छा एक ये दवाई है। और इसी के साथ साथ ये देनी है आपको इसके साथ। अब ये देख लो आप, इस दवाई का नाम है PCS7। ठीक है, ये देखा जाए तो ये एक है आपकी कफ सिरप और काफ़ी अच्छी कफ सिरप है। आप इसको और इसको मिला के इन दोनों को दें अपने स्टार्टिंग टाइम पे। अगर आपके फार्म में चिक चिक आई है तो ये बहुत एक अच्छा उपचार है स्टार्टिंग के टाइम पे। अगर नॉर्मल सी चिक चिक है ना, आपको उससे कंट्रोल करना है, तो उसके लिए तो बहुत बढ़िया है। और इससे पहले अगर बैच में भी अगर आप मेरी वीडियो डेली फॉलो करते होंगे तो मैंने इससे पिछले बैच में भी ये चला था और इस बैच में भी अभी ये चल रहा है। ठीक है, तो सुबह की दवाई तो ये हो गई। और अब बात कर लेते हैं दिन में। दिन में हम कौन सी दे रहे हैं? दिन में हम दे रहे हैं गट साइन। ठीक है, तो गट साइन भी मैं आपको दिखा देता हूँ गट साइन कौन सी है। ठीक है, ये है गट साइन WS। इसका देखो, इसका जो मेन क्या है ना, कभी भी आपके चिक्स के जितने भी गट हेल्थ है इसे ये अच्छा रखती है, हेल्दी रखती है। इट मीन्स चिक्स क्या है, अच्छे से फीड इनटेक करेगा। ठीक है, लूज बिट नहीं होगी। बहुत सारी चीज़ जितने भी गट में बैक्टीरियल इन्फेक्शन होंगे उससे भी बचाता है। तो ये भी आपको चीज़ देनी है जिससे कि आपका FCR डाउन ना जाए। चिक चिक आती है, चिक्स पानी कम करता है, फीड कम करता है। ठीक है, हल्के हल्के बीट को पचा नहीं पाता है, लूज बीट भी करता है। तो ये सारी चीज़ें एक साथ अटैक करती हैं, तो इसलिए
गट साइन भी हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं, अगर आप देख सकते हैं। बाकी शाम का भी बता देते हैं। शाम को यार शाम को अगर आपने देखा होगा तो मैं कंटिन्यूसली ये चला रहा था। मैं आपको दिखाता हूँ, ये रहा, नाम है क्यूरेक्स ओरल करके है। देखो आप, अगर आप इसे देखेंगे, एनरोफ्लॉक्सासिन। तो ये मैं चला रहा था आपका 80 ml, ठीक है, रात को। बट अब ये चलेगा, रात को चलेगा 150 ml। तो रात की ये दवाई है, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं हमारी मेडिसिन में चेंज हो रखी है। तो एनरोफ्लॉक्सासिन चलेगी, साथ ही में हमारी बाकी दवाइयाँ जो मैंने दिन का बता दिया, गट साइन हो गया, सब मॉर्निंग में हम कफ सिरप, डिवाइरो कफ सिरप मिक्स करके देंगे, ठीक है। और शाम को, शाम के पानी में लीवर भी है। बाकी ये देखो, ये जो पहले ही अलग अलग थोड़े से वो दिखते हैं ना कमज़ोर वाले, तो इन्हें अलग करके रख दिया है, ठीक है। इन्हें, इनका जाना तय है, ठीक है। बट क्या है, इन्हें अलग भी रख दोगे ना तो ये इन्फेक्टेड चिक्स हैं। अगर आप देखोगे, ये यहाँ पे देखो, इसे, इन्हें देखो, सारे इन्फेक्टेड हैं, इन्हें मरना ही है। तो इससे अच्छा क्या है, इन्हें अलग से आप रख दो, ताकि उन वालों में, जो अंदर वालों में है, इनमें इन्फेक्शन ना जाए। तो चलिए फटाफट से मैं काम अपना स्टार्ट करता हूँ और मॉर्निंग की दवाई मैं इन्हें दे देता हूँ। और आप लोग इसी तरह बने रहिए, मेरी वीडियो को देखते रहिए, वीडियो को लाइक करते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए, और कैसा लग रहा है मैनेजमेंट बताते रहिए, और कोई क्वेश्चन है तो पूछते रहिए। बाकी चलिए मैं मिलता हूँ, अभी डालता हूँ इनमें दवाई, और फिर हम क्या करते हैं, इसका स्पेस बढ़ाते हैं, और उसके बाद दिखाता हूँ कि अब कैसा लग रहा है। बाकी अभी तो देखो आप, बहुत बड़ा बड़ा लग रहा है यार, ठीक है। तो चिक्स को स्पेस देना भी जरूरी है। तो चलिए फटाफट से काम शुरू करते हैं, और मैं मिलता हूँ आपको थोड़ी देर बाद। सो गाइज, अभी हो गया है रात का टाइम, और रात में देख सकते हो। और अभी क्या है, बुखारी सिर्फ 2 ही बची हैं, एक यहाँ पे बची है और एक वहाँ पे बची है। और अब ये कुछ ही दिन चलेंगी ये बुखारी भी। बाकी आप देख सकते हैं, स्पेस बढ़ाया था यहाँ पे से वहाँ तक का स्पेस ये बड़ा इंक्रीज़ किया था, तो अभी ने स्पेस भी अच्छा हो रहा है। और जो वो जो कमज़ोर चिक्स थे ना, उन्हें वहाँ अलग रख दिया है, ताकि वो दब के मरे ना। बाकी आप देख सकते हो, ज़्यादा चिक्स को ज़्यादा ठंडा नहीं लग रहा है, उस कॉर्नर में है, और थोड़ा सा लगेगा ज़्यादा ठंडा, क्योंकि अब इतना एरिया खुला हो गया है, यहाँ तक का ऊपर वाली वो नहीं है। बाकी मेन क्या है, फार्म में गैस महसूस नहीं हो रही है, अमोनिया महसूस नहीं हो रही है, पूरा का पूरा फ्रेश लग रहा है अभी, क्योंकि ऑलमोस्ट गुड़ाई भी करते हैं। अब ये इलाका खुला भी है, पूरा पैक भी नहीं है। पन्नी तो अभी तक भी ऊपर वाली तो चढ़ाई है, वहाँ वाली और वहाँ वाली अभी उतारी नहीं है, उस साइड वाली, बट उन्हें अभी कुछ दिनों में उन्हें उतार देंगे। बाकी रेगुलर गुड़ाई कर रहे हैं, तो अमोनिया का बनने का इतना चांस नहीं है, और चिक्स एकदम हेल्दी है अभी। वही थोड़ी सी किचकिच की प्रॉब्लम है, जिसके लिए इनका ट्रीटमेंट चल रहा है। शाम के पानी में हमने इन्हें दी है एंड्रोफ्लॉक्सासिन, और उसके साथ साथ हमने लीवर चला रखा है। और शाम को जो किया है, देखो सारे कट्टों को ना, वो सारे फ्लोटिंग कप्स को देखो पूरा वॉश करके इसी में ही दवाई दी है। तो सारे कप को जिस टाइम भी आप मतलब पानी दो, उस टाइम ना दोबारा से इन्हें वॉश कर लो, ताकि एकदम फ्रेश में पानी मिले, ठीक है। गंदा बहुत जल्दी कर देते हैं इन्हें, क्योंकि ये यहाँ वहाँ उछलते हैं ना, तो उसका गंदगी इनके ऊपर चली जाती है। बट जब भी मैं दवाई देता हूँ, तो इन्हें एक बार वॉश कर लेता हूँ। और इन्हें वॉश करना काफ़ी आसान है यार, बहुत ही ईजी है। हल्का सा ट्विस्ट करा, ये खुल जाता है, उसका पानी डाल दिया ऐसे ही किसी डब्बे में। मैं एक बाल्टी जिसमें ये है दवाई बनाए रहता हूँ, और ये मेजरिंग मग है 100 ml का। 100 ml के हिसाब से जितने ये है ना, इनको गिन लेता हूँ, जितने मेरे फार्म में अभी तक लगे हैं। तो मेरे फार्म में अभी ये 30 लगे हुए हैं, तो 30 ये 100 ml के पहले ही पानी ले लेता हूँ, फिर उसमें दवाई मिक्स करता हूँ, तो डिस्ट्रीब्यूट प्रॉपरली हर उसमें बराबर होती है। और उसी के साथ साथ एक पानी देखो ये ले लेता हूँ, ये गंदा जो उनका वेस्टेज निकलता है ना, उन्हें मैं इसमें खाली कर देता हूँ, इसी में धो लेता हूँ। और इस तरह से मतलब बड़ा ईजी रहता है। ये उसकी तरह नहीं है जो ड्रिंकिंग सिस्टम बड़ा वाला होता है आपका, ड्रिंकिंग वाला, उसमें पूरा उसे साफ करना पड़ता है, पानी ज़्यादा वेस्ट होता है। इसमें पानी उतना वेस्ट नहीं होता है, तो ये काफ़ी इजी है। तो शाम का मैनेजमेंट कुछ ऐसा है आपका, हमारा। बाकी जैसे जैसे चिक्स की रिकवरी होगी वो भी मैं आपको बताते जाऊंगा। बाकी इतना तो कुछ ज़्यादा साउंड है नहीं अभी, बट हम फिर भी दे दिए, क्योंकि जब से आने लग जाए तब से ही ट्रीटमेंट स्टार्ट कर दो, तो वो उस लेवल पे नहीं CRD CCRD या इक्वलाई ऐसे तक पहुंचने ही नहीं देते, तो उससे पहले ही ट्रीटमेंट स्टार्ट कर देते हैं। बाकी सब कुछ अभी इस टाइम तक बढ़िया है।
बाकी आप बताना आपको कैसा लग रहा है। आज की ये वीडियो कैसी लगी आपको, नीचे कमेंट करके जरूर बताना। अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो लाइक जरूर कर देना, कमेंट कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। इस वीडियो में इतना ही था, मिलता हूँ आपसे इस तरह की अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।